भिवंडी का चिंचोटी कामान अंजुन मानकोली मार्ग अब मौत का रास्ता बन चुका है। गड्ढों से भरी इस सड़क पर हाल ही में 58 वर्षीय डॉक्टर की जान चली गई। ये पिछले कुछ महीनों में तीसरी मौत है। लगातार हादसे और जनता के गुस्से के उबाल के बीच मुंबई हाई कोर्ट ने आखिरकार महाराष्ट्र सरकार को तुरंत सड़क दुरुस्ती की अनुमति दे दी है। खुश होने से पहले इसके पीछे का इतिहास जरूर जानिए। यह सड़क सुप्रीम वसई भिवंडी टोलवे प्राइवेट लिमिटेड को 2013 में बॉट मॉडल पर सौंपी गई थी। कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार उन्हें 26 किलोमीटर सड़क का चौड़ीकरण और नियमित मरम्मत करनी थी, लेकिन जब 2024 जून में इसकी रिपोर्ट आई तो चौंका देने वाली थी, क्योंकि केवल 15% काम पूरा हुआ। नतीजा ये हुआ कि गड्ढे, ट्रैफिक जैम और जानलेवा हादसे। इसी भारी लापरवाही के चलते जुलाई 2024 में सरकार ने कंपनी के कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर दिया। जनता लेकिन तब भी परेशान होती रही, क्योंकि इससे हल नहीं निकला। थक हार के लोगों ने सड़क पर मोर्चा खोल दिया। श्रमजीवी संगठन, स्थानीय नागरिकों ने जून में 12 घंटे का रास्ता रोको आंदोलन किया। महिलाएं, छात्र, ट्रक ड्राइवर, ट्रांसपोर्टर, हर कोई इस आंदोलन में शामिल हुआ। नतीजा ये निकला कि सरकार को हाईकोर्ट की शरण लेनी पड़ गई। हाईकोर्ट के जज ने फैसला सुनाते हुए टिप्पणी की कि जब जनता की जान जोखिम में हो और कानूनी प्रतिक्रिया अटकी हो, तब राज्य सरकार को जनता के हित में तुरंत काम करने की छूट दी जाती है। इस आदेश के बाद अब पीडब्ल्यूडी आपात मरम्मत कर सकेगी। अगली सुनवाई 9 सितंबर 2025 को हुई। क्योंकि अब पीडब्ल्यूडी को कोर्ट से क्लियर कट चिट मिल चुकी है, तो तुरंत ही उन्हें इस रोड पे काम शुरू कर देना चाहिए। इससे न केवल भिवंडी से लेकर चिंचोटी पे जाने वाली रोड और वहां के नागरिकों को फायदा मिलेगा, बल्कि घोड़बंदर रोड पे रहने वाले और यहां से ट्रैवल करने वालों को भी काफी सुविधा हो जाएगी, क्योंकि बड़ी तादाद में हैवी व्हीकल का डाइवर्जन उस रोड पे हो जाएगा। अब बारी है सवाल की, जनता के टैक्स और टोल से बना ये रास्ता आज मौत का रास्ता क्यों बन गया है? सरकार और कॉन्ट्रैक्टर के बीच की कानूनी लड़ाई का खामियाजा आखिर जनता क्यों भुगते? तो सवाल तो पूछना बनता है कि आखिर इसका असली जिम्मेदार कौन है?